बदलते मौसम में बार बार छींक आना, नाक बह रही है तो ध्यान दें ये सर्दी नहीं है, एलर्जी हो सकती है। आपको एक आयुर्वेदिक उपाय बताता हूँ। हल्दी वाला गर्म दूध रोज रात को पिए, ये शरीर की सूजन और एलर्जी को कम करता है। अगर दूसरा मैं बताऊं तो अदरक और तुलसी का काढ़ा दिन में 1-2 बार जरूर पिएं। और एक तीसरा उपाय और है, नाक में 2-3 बूंद तिल का तेल डालने से सुबह सुबह, इससे एलर्जी नहीं होती। इन देसी हेल्थ उपायों को आजमाएं और एलर्जी से राहत पाएं बिना किसी दवा के। ऐसी और हेल्थी टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।